धाकरी टॉप पर पहुंच करके यहाँ का व्यू, फॉरेस्ट वालों के, PWD वालों के कुछ रेस्ट हाउसेस जो भी बंद पड़े हुए हैं। इधर कुमाऊं की हिमालय रेंज है पूरी, जो कि बादलों की वजह से अभी नहीं दिख रही है। मौसम साफ़ है लेकिन अक्सर शाम को 1-2 बजे के बाद से बादल लग जाते हैं, तो वही हुआ है आज भी। हल्के फुल्के वहाँ पर दिख रहे हैं कुछ पीक्स, बट ना के बराबर क्लियर है। मौसम एकदम खुला है। बर्फ़ यहाँ पर देख सकते हैं, अभी भी पिघली नहीं है। ऊपर भी बर्फ़ है। ऊपर रास्ता जाता है चिल्ठा देवी के मंदिर की तरफ, जो कि शायद 1 किलोमीटर के आसपास का होना चाहिए। और बाकी ये हैं यहाँ के सारे नज़ारे। व्यूज़ आर ऑसम, प्लेस इज़ ऑसम, एवरीथिंग इज़ ऑसम, बट आई एम सोलो। Let me show you the other side as well.